अस्सलाम वालेकुम वीवर, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक है, सब खैरियत से है। आज छुट्टी का दिन था तो हम निकले हैं कहीं आउटिंग पे, नई जगह पर जाते हैं और आपको भी सैर करवाते हैं। सलाला का मौसम बहुत खूबसूरत चल रहा है।
भाई पुलिस वालों ने तो मना कर दिया, उन्होंने बोला आपकी गाड़ी लंट रहा है तो वो नहीं जा सकती। पजारो घर में खड़ी थी, हम वो लेकर नहीं आए तो हमें पता नहीं था नदी चल रही है। अगर नदी का पता होता तो वो ज़रूर लेकर आते। अभी फिर ऐसे ही है, जाना पड़ेगा।